भाई लोगों मैं लोन वुल्फ खेल रहा हूँ, बट मैं ऐसे प्लेयर के साथ खेल रहा हूँ जिसका नेट गया। देखो इसको खुद ही इसको पता नहीं चल रहा कि मैं मार रहा हूँ कि मर रहा हूँ। बट देखो दोस्तों, मैं इसको बहुत ही इजीली आसानी से मार सकता हूँ, बट देखो मैं इसको नहीं मारूंगा। देखो छिप जाता है उधर, किधर जाएगा अभी, इधर जा रहा। देखो देखो देखो, इसको पता नहीं चल रहा मैं किधर मार रहा हूँ। टिप भी करने लग गया बेचारा। वैसे प्लेयर अच्छा खासा यार, अच्छा भाई टेंशन मत ले यार, मैं तेरे को ऐसे भी नहीं मारने वाला था क्योंकि तेरा नेट गया था। तो भाई लोगों यार, कभी आपके साथ भी कभी न्यू प्लेयर आए तो यार उसको मारना नहीं यार, उसको उसकी मतलब रेस्पेक्ट करना यार। देखो मैं कितनी रेस्पेक्ट कर रहा हूँ इसकी यार, तो इसी तरह आप भी रेस्पेक्ट करना यार सामने वाले बंदे की, ताकि उसको भी बुरा ना लगे।